नमस्कार दर्शक बंधु, आज पुणी स्वागत करुच्ची बहुत दिन पर आमर यूट्यूब चैनल को। अनेक दिन कार्य व्यस्तता हेतु आपण मान निकट को वीडियो आसवा कष्टकर होता। तला रुआ चली थापर ट्रैक्टर रे कादुआ कादी काम भी जोरदार चलती। सेपट एरिया प्राय 2 एकर बिल रुआ सरी सेपट एरिया एकर रुआ सरी। आमर ये देखिपे से बिल सब रुआ सरला। एठी 2 एकर भाया बिल रुआ सरी। प्राय 4 ରୁ 5 एकर जमी रुआ सरला। देखिपे आज ये वीडियोर मूल कारण होची देखुए मु आमर भेंडी बाड़ी रे छिड़ा होची ट्रैक्टर धरी जे क्यारिटी भेंडी अवश्य फल भल होता किंतु पानी टिके वर्षा हबारू पानी सलका मारिकी किछि गछ मरी मरी गलानी। सेपट एरिया पड़िया पड़ती सेपट एरिया गछ भी टिके दबी गलानी जेहेतु परिवा अधिका रेट अच्छी। आज क्यारी को कादेबारे भारी कष्ट होची क्यारी नष्ट हम। आउ देखुए भेंडी फूल छन छन ही भेंडी बाड़ी सब होईची। भेंडी गछर फल ताकू किछि तोलिली आ किछि रहिला नष्ट हम सी घरे एते भी खाई हेब नहीं। आज भेंडी तोलिबा पाली आज नुहे पानी सलका मारिबा तू देखिली धीरे धीरे वर्षा हेले क्यारी 3 भाग नष्ट हो एपटे बाट रही ट्रैक्टर पशिया को पावर टिलर भी पशि पारनी। बाट मुहरे सब कादे देले लोक रोईवाई से रोईदे आ गाड़ी पशबनी तेणु तो भेंडी आ कि दिन भितर नष्ट हो मरीज सब पानी सलका मारिकी से भी आज कादेदेवी ताकू रोईदेवी। आमर रुआ एपट एरिया सब सरीगला। गोटे क्यारी अच्छी तले गोटे छोट क्यारी अच्छी। भेंडी सब भारी मन दुख करुए एत परिश्रम करूँ। भेंडी रे अवश्य ए वर्ष दर भल अच्छी मार्केट रे चलुची भल। काकुड़ी तोला चली सेपटे बैगण बाड़ी सेमती चली कि फल आरंभ हो गला। कार्य व्यस्तता हेतु आपण मान पाखक आसीपार नी से भारी मन दुख होता। आज पुणी आपण मान नहीं आसी पुणी एक नुआ वीडियो देखुए। गोटा पुणी कादुआ होती झाड़ नाल हो बसी ट्रैक्टर आज चलाऊँगी प्राय सका 2-3 घंटा हल करके आसिले। आमर घंटा भाया 1.5 घंटा 2 घंटा अन्य लोकंर भड़ा दियंती। भेंडी क्यारी कादे धान रोईवा योजना रहा बोली देखुए जंघे लेखा घास भी सब होती बछा बुछी है ना। मन दुख है भेंडी गछ कि मरीगला जिते से या बछा बुछी कलुनी धान रोईवाई व्यवस्था रहा। उपाय धान रोईदे जहाँ कि बाहर भेंडी एमती किसी दिन भितर पड़िया पड़ज भेंडी बाड़ी।